धुएं से काली हो गई है और यहाँ पर एक ये शेल्फ है और ये एक सुराख बनाया हुआ है जो जरूर किसी इंसान ने बनाया होगा। यहाँ इंसानी गतिविधियों के सुराग मिलना कोई हैरानी की बात नहीं है। एज़टेक लोग कभी इन गुफाओं को इस्तेमाल करते थे, लेकिन पिछले 400 सालों से यहाँ रारामुरी इंडियंस रहते आए हैं। वो आज भी यहाँ रहते हैं। ये बंजारे घाटियों से गुजरते हुए एक से दूसरी गुफा में अपना आशियाना बनाते हैं। यहाँ हाल ही में कोई रहा है। ये लोग आगे बढ़ गए हैं, लेकिन पीछे कुछ चीजें छोड़ गए हैं। ये देखिए, तार का एक टुकड़ा है और ये आपको मामूली चीज लगेगी, लेकिन मैं ऐसे कई काम है जिनके लिए इसका इस्तेमाल कर सकता हूँ, तो ये मेरे लिए बढ़िया है। मैं इसे अपने साथ रखूंगा। गुफा की छत में मौजूद धुएं से पता चलता है यहाँ पहले भी कई बार आग जलाई जा चुकी है। मुझे उसी की जरूरत है। इससे गुफा में रात में ज्यादा ठंड नहीं लगेगी। ये जरूरी नहीं कि हमेशा आपके पास एक फ्लिंट स्ट्राइकर हो, तो उसके बजाय